दोस्तों इस वीडियो में ये दूल्हा दुल्हन शादी के बाद खाना खाने के लिए बैठते हैं, लेकिन फिर दोस्तों ये दुल्हन इंजेक्शन में दवाई भरकर दूल्हे के खाने में मिला देती है। लेकिन दोस्तों दूल्हा बहुत होशियार था, तभी दुल्हन नीचे को झुकती है तो वो खाने को अदला बदली कर देता है। लेकिन दोस्तों ये लड़की जब उस खाने को खाती है, इस लड़की के साथ ऐसा क्या होता है ये जानने से पहले इस भारत माँ के झंडे को सम्मान करते हुए इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों कमेंट बॉक्स में अपना रोल नंबर बताएं, जिसका रोल नंबर से वो उससे दोस्ती कर लें। तो ये लड़की जब खाना खाना स्टार्ट करती है तो उसको खांसी उठना स्टार्ट हो जाती है, पर लेकिन इस लड़के को ये बताती नहीं है क्योंकि इसने खाने में कुछ मिलाया था। जय हिंद, वंदे मातरम।